अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज जी मैंने एटमॉस्फेरिक लाइट्स मंगवाई हैं गाड़ी के लिए अपनी। तो सबसे पहले तो उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये कुछ ऐसी लुक देगी, ये पे लग जाएगी। इसके पास हैंड भी हैं, म्यूज़िक के साथ भी चलती है, रिमोट भी है। तो इसकी पहले ऐसी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये मेरे ख्याल मिनिमम 1000 रुपीज़ की मिल जाती है। मैंने ऑनलाइन मंगवाई है, दूसरी गाड़ी मिलेगी भी, मैं उस गाड़ी इसमें भी लगाते हैं। तो पहले इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, फिर इसको इंस्टॉलेशन आपको बताएंगे होंडा सिटी में। अच्छा, सबसे पहले ये डब्बा आप खोलेंगे ना जी, तो सबसे ऊपर तो आपको इसका ये मिल जाएगा सीक्रेट लाइटर का। ये बेसिकली आप इसको दो कनेक्शन दे सकते हैं। एक तो इसका आप सीक्रेट लाइटर से दे सकते हैं, मतलब इधर से लगा के चार्जर वाली जगह पे। दूसरा कनेक्शन ये होता है, वो आप इलेक्ट्रिशियन भी कर सकता है, आप खुद भी कर सकते हैं, बट रिकमेंडेड यही है कि इलेक्ट्रिशियन से करवा लेना बेहतर है, जो एक्सपर्ट होते हैं। वो बेसिकली करेंगे किसी पॉजिटिव नेगेटिव तार जो है ना, आपको बाहर फ्यूज़ बॉक्स से डायरेक्ट कनेक्शन दे देंगे, और उसके बाद आप इसको बस रिमोट से इसका ऑन कर सकते हैं। लेकिन अभी हम आपको सिर्फ ये सिंपल इंस्टॉलेशन ही बताऊंगा, मुझे ये सिविल लाइट के साथ और बिछा नहीं सकते है, बड़ी सिंपल सी। लेकिन चलो मैं वीडियो बना ही देता हूँ। उसके बाद आपको इसका रिमोट मिल जाएगा। ये हम देख सकते हैं, ब्राइटनेस ज़्यादा करनी, ब्राइटनेस कम, ऑन ऑफ, वाइट, ब्लू कलर है, ग्रीन है, रेड है, ऑरेंज, येलो, सियान, पर्पल। फिर ये इसकी कलर के वो मिक्सचर जो है, वो डिस्को टाइप की फीलिंग है वो है। ये फेड होता है कलर इसमें। फिर ये म्यूज़िक के साथ 4 ऑप्शन हैं इसके। ये साथ सेल वाली जगह भी बंद हुई है, इसको बाद में खोल लेंगे। नेक्स्ट फिर ये इसकी डब्बी है, बेसिकली जो कंट्रोलर है। ये इसके रिमोट का सेंसर ही हमने साइड से बाहर निकालना होगा, आपको मैं बताऊँगा कैसे। उसके बाद 4 आपको मिल जाएंगे, साइड में कर लेते हैं। 4 आपको ट्यूब्स मिल जाएंगी, बड़ी प्रीमियम क्वालिटी की, वैसे मस्त है, 1000 रुपीज़ के हिसाब से। डबल टेप है, तो 2 इधर आगे आ जाएंगे, एक इधर और 2 पीछे। वो फिर मैं आपको बताऊँगा कैसे लगाना, क्योंकि ये सिटी में आपको पता है पीछे फ्रेम दूसरी तरह का। तो ये 4 हैं, और ये इसके साथ पूरी लंबी सी वायर है। इसको बल्कि खोलते हैं, बल्कि मैं इसको बाहर उतर के ना खोल के बताता हूँ कि इसकी कितनी पूरी लेंथ है। अच्छा जी, तो इसकी लेंथ में देख रहा था कि 2 की आपको थोड़ी छोटी मिलेगी और 2 थोड़ी बड़ी। जैसे ये 2 यहाँ पे आ गई हैं, ये मतलब अब अगली सीटों की, और ये जो थोड़ी ज़्यादा लंबी हैं, तो ये राउंड अबाउट अब वो कुछ कहा नहीं जा सकता, बट देखते हैं। ये कोई तकरीबन इसकी लेंथ है, ये वो 2 की लंबी ज़्यादा, ये थोड़ी छोटी हैं, तो लगाते हैं, देखते हैं। अच्छा, ये जो है ना, इसका मैं कुछ बता देता हूँ। ये आपने इसकी जो पेन है ना, ये वाली, ये आपने डालनी है इसके जगह पे। मेरा एक हाथ से पकड़ना भी आज़ाद है। इसको अपने इस तरह लगा देना, ये यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। ये बिल्कुल एग्जैक्ट जगह पे बैठ गई। अपने उसको अपने टेस्ट चेक करना है ना, टेस्ट अभी आपको कराते हैं। मैं लाइटों को अंदर लेके आता हूँ। हाँ जी, लाइटों को टेस्ट, लेट्स टेस्ट दीज लाइट्स। पता भी चल जाए ठीक है कि नहीं है। इंस्टॉलेशन से पहले ये लाजमी कर लेना, ये ना कि इंस्टॉल आप पूरी कर दें, मैंने भी जाएगा चाहिए कि ख़राब हो ना, तो चेक कर लेना चाहिए, ठीक है। सिगरेट लाइटर में जी आप इसको लगा दें इस जगह पे और ऑन कर लें, ऑन। और जब मैं चाबी नहीं लगे, अच्छा हाँ जी, ये स्विच ऑन हो गया, लाइट्स आपके सामने चलना शुरू हो गई हैं। आने के थोड़े फंक्शन, थोड़े रिमोट से सेल निकालते हैं, तो थोड़ा फंक्शन भी चेक करते हैं। ये इसने आपको यहाँ से ना जैसे रिमूव करना है, ठीक है। ये फेंगे मारा। अच्छा जी, पहले इसको ऑफ करते हैं, किधर इसका सेंसर का, ये यहाँ पे इसका सेंसर है, ठीक है जी। तो मैं यहाँ से इसको भी ऑन करेंगे। इसकी ब्राइटनेस फुल है, पहले से हम वाइट से शुरू करते हैं। ये वाइट लाइट है जी आपकी, ठीक है, वाइट है। फिर ब्लू है, फिर ये ग्रीन आ गई, फिर उसके बाद आपके पास रेड आ गई, रेड के बाद आपके पास ऑरेंज आ गई, येलो आ गई, फिर आपके पास सियान लाइट आ गई, और फिर आपके साइड में पर्पल आ गई। फिर इसको जब जंप कराना है तो फिर 3 कलर्स के दरमियान इस तरह फ्लैश करेगी। जंप 7, सॉरी, ये फिर 7 कलर्स के सामने जंप करेगी। ये फेड फंक्शन है इसका, कि एक लाइट कम होती है फिर एक ज़्यादा हो जाती है। फिर ये भी एक फेड फंक्शन है। ये जो म्यूज़िक के साथ है, देखें मैं जब बोलता हूँ तो ये मेरी आवाज़ के साथ चलती हैं। इसी तरह मैं इसको भी देखें मैं भी कुछ बोलूँगा, टन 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 टन।
फिर हम अभी जब मैं इसको दोबारा ये करूँगा तो ये देखें जी P87 आ गया। ये एक और म्यूज़िक का फंक्शन है, ये एक और म्यूज़िक का फंक्शन है। ये बिल्कुल जो है ना बेस के साथ चलती है। जब म्यूज़िक स्टार्ट होता है, बेस जब ज़्यादा हो जाए ना, इस तरह ढंग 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 डा डंग डा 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 डा। तो ये ऐसे कुछ फंक्शन है। अभी इसको मैं ऑफ करता हूँ यहाँ से और इसको भी हम इंस्टॉल करते हैं, तो आपको आगे फिर फर्दर इंशाल्लाह बताते हैं। अच्छा जी, तो आपने जी आपको मैं बता दूँ आपको चाहिए क्या होगा। टूल में आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए एक्सेप्ट आपको एक स्क्रू ड्राइवर के और एक ये 4 मुँह वाली पेचकस, ठीक है जी। बस यही आपको ये चीज़ चाहिए। और उसके बाद इससे आपने ये करना है कि एक स्क्रू आपको यहाँ मिलेगा, ये सामने, इसको आपने हल्का सा खोलना है, सॉरी 2 मुँह वाले स्क्रू ड्राइवर से ये थोड़ा सा खुल जाएगा, फिर बाहर आ जाएगी शिफ्ट, ठीक है। इसी तरह पे यहाँ पे है, ये दोनों आपने खोल लेने, तो ये आपका ना थोड़ा सा जो ये वाला पोर्शन है ना थोड़ा सा फ्री हो जाएगा, तो आप यहाँ से आराम से तार अंदर बाहर कर सकते हैं। ये करने के बाद फिर आपने तार यहाँ से इसके, ये मैं क्या आपको निकालता हूँ, यहाँ से आपने बेसिकली तार साइड से अंदर लेके जानी है। मैं आपको भी दिखाता हूँ। अच्छा जी, तो अब यहाँ से हम उसको खोलनी है, उस तरफ वाला भी खोल लिया है। इसको सिंपली आपने इससे थोड़ा सा खींचना है, पूरा ना निकालने का ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ से आपने इसको थोड़ा सा अंदर कर देना, इधर से निकलता है इसकी। खैर इसको आपने यहाँ से अंदर करना है बेसिकली, और यहाँ से अंदर करके फिर आपने एक ट्यूब यहाँ से बाहर निकाल लेनी है, क्योंकि बिल्कुल करीब करीब में तो आपका यहाँ से हाथ अंदर चल भी जाएगा, वहाँ से दूसरी ट्यूब निकाल लेगा। जहाँ तक तीसरी ट्यूब का सवाल है ना, तीसरी ट्यूब आपने यहाँ से गुजारनी है और उसकी तार फिर लेटर ऑन जो है ना अपने यहाँ से अंदर कर देनी है। मैं भी आपको करता हूँ ना, आपको दिखाता। तो मैंने जो 2 छोटी लेंथ वाली थी उनको इस तरफ कर दिया, और जो 2 बड़ी लेंथ वाली थी जो पीछे की थी मैंने वहाँ कर दिया। अब इसमें आपने एक काम और करना है कि आपने एक छोटी लेंथ वाले को उधर लेके जाना है ये, और एक बड़ी लेंथ वाले को वहाँ से इधर शिफ्ट करना है। इसकी वजह आप लोगों को समझ आ गई होगी, क्योंकि देखें जो सीधी बात है वो ये है कि एक छोटा वहाँ जाना है और एक लंबा वहाँ जाना है, और एक छोटा यहाँ आना है, एक लंबा पीछे जाना है। तो इसलिए शिफ्टिंग कर लें अभी से, उसके बाद आगे मैं बताता हूँ। अच्छा जी, अब मैंने जो एक लंबी और एक छोटी यहाँ से पास करा के इधर से निकाल ली है, जिसमें से वाज़े तौर पे देख सकते हैं कि छोटी वाली ये है जो कि हम इधर ही छोड़ देंगे क्योंकि इसमें यहीं पे लगना है, और लंबी वाली जो है ये यहाँ से आप पीछे की तरफ शिफ्ट करा दें बजरिए ये बरमूडा ट्रायंगल वाला रास्ता। ये यहाँ से पीछे जाने में पूरी तार पीछे जाने हुए है, इसलिए अब ये तार यहाँ से पहुँच गई है। इसको थोड़ा सा जंबल अप होने से बेहतर है कि इसको थोड़ा सा मेहनत करें और इसको यहाँ से निकाल लें इस तरह करके, ताकि इसकी तार फ्री हो जाए बिल्कुल, और इसको मज़ीद पीछे ये इस तरीके से पीछे चली जाए तार पूरी की पूरी। उसके बाद इसको आपने सिंपली बस यहाँ से इसको थोड़ा सा मेहनत करके यहाँ से अंदर कर देना है, और दूसरे हाथ से इसमें आप दोनों एक साथ करने। तो बहरहाल आपको समझ आ गई है ना कि इसको आपने या तो इधर से ही जाने दें, क्योंकि यहाँ से भी आपको देखें बिल्कुल इनविजिबल ही है, वरना यहाँ से अगर ज़्यादा है तो यहाँ से इसको अंदर कर दें साइड से, और थ्रू आउट वहाँ से पीछे जाने दें। फिर वहाँ से आपको मैं बताता हूँ वहाँ पर लगाने की तरह। और जहाँ तक इसकी बात है ना, इसको आपने यहाँ से मज़ीद अंदर करना है साइड से, एक्स्ट्रा तार को अंदर करके ना इसको आपने इधर ऊपर चिपकाना है, इस जगह पे कहीं भी आप इसको चिपका लें, ठीक है। मैं आपको जहाँ तक इन दो का सवाल है जो इस तरफ की नोट है, इधर भी सेम प्रिंसिपल है कि छोटी वाली को इधर ही छोड़ दें और लंबी ट्यूब को यहाँ से पीछे जाना है, ठीक है जी। जिस तरफ उस तरफ की उसी तरफ यहाँ पीछे की तरफ आया, तो यहाँ पर मैं जगह देख रहा हूँ, मेरे हिसाब से मैं इसको इस जगह पर चेक कर रही हूँ, इसे डबल टेप में काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। तो इसके लिए पहले चेक करना कि आपने इसे तार अगर प्रॉपर छुपानी है ना, सबसे पहले इसकी ये 2 स्क्रूज हैं, इनको जो है ना खोल लें, ये और एक ये वाला स्क्रू। इससे ये होगा कि आपको इसके पीछे थोड़ी एक्सेस मिल जाएगी, तो आप अपनी
तार जो है ना वो आराम से पीछे रख सकेंगे और स्क्रूज इसके आपने संभालने इधर साइड बटा। ठीक है, तो तार इसकी यहाँ साइड से आराम से, इसी तरह इधर से भी यही 2 स्क्रूज हैं, खोल के तार वहाँ से आराम से ये करके फिर आपको ये जो अब तारें वहाँ से आ चुकी हैं सारी चीज़ें लग गई हैं। आप सिर्फ इसको चिपकाना है। चिपकाने के लिए मैं ये जगह सोच रहा हूँ और बेस्ट रहेगी, बेस्ट रहती है, सो चिपक भी जाएगी क्योंकि ये अच्छी है। उधर आगे भी मैंने इसी तरह छोड़ी हुई, पहले इन दोनों को चिपकाता हूँ। कनेक्शन हो गए हैं, तो ये लाइट यहाँ पे चिपक गई है, बड़ी सेफ्टी मैंने चेक किया, हाथ से नहीं हिलती, तो ये भी बड़ा अच्छा कनेक्शन हो गया। अब सीट को सीधा कर लें। अब मैं अगली 2 को लगाता हूँ, फिर देखते हैं कि सीट पीछे कर देता है। अच्छा जी, अब हम आगे आ चुके हैं। आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई तार नहीं है, सारी तार छुपा दी गई है, पीछे ले गए हैं। यहाँ से सिगरेट लाइटर की तार निकाल चुका हूँ मैं ऑलरेडी, सेंसर भी निकल चुके हैं, इसकी रिप्लेसमेंट हो चुकी है। बस अब इसको चिपकाएंगे हम इस जगह पर और इसको उस तरफ तो भी चिपकाता हूँ। जी लाइटर लगा चुकी है, इधर लग गई सामने, दूसरी इस लोकेशन पे लगा दी गई है, तीसरी इधर पीछे लगी हुई, पीछे पे दिखाएंगे आपको, सारे सामने छुपा दी गई है। यहाँ इसको ऑन करते हैं, ये दिन के टाइम पे रिजल्ट है जी, इसका वाइट लाइट है आपके सामने। हम जरा पीछे की साइड को नज़ारा फरमा लेते हैं, आइए। ये जी पीछे की सीट से भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट रिजल्ट आ रहा है, लाइट्स प्रॉपर आ रही हैं। शेड देते हैं ताकि प्रॉपर नज़र आए। अब आपको प्रॉपर इसकी लाइट नज़र आ रही है, प्रॉपर हमने इसको एक फिक्सिंग कर दी है, वो आप आगे भी देख सकते हैं। तो जी ये आज की इंस्टॉलेशन थी एटमॉस्फेरिक 7 कलर एम्बिएंट लाइट्स की। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। इंशाल्लाह आप नेक्स्ट टाइम अगली वीडियो के साथ